आखिर बिंदास काव्या इतना ज्यादा क्यों रोने लगी? बिंदास काव्या सबसे पहले गणपति बप्पा से ढेर सारी बातें करती है, उसके बाद गणपति विसर्जन के लिए रेडी हो जाती है। अगर आप सभी बिंदास काव्या के फैंस हैं तो वीडियो को एक लाइक जरूर से करें। रेडी होने के बाद काव्या अपने हाथों से गणपति बप्पा के लिए गर्मा गर्म मोदक बनाकर भोग लगाती है। फिर कुछ समय के बाद पूजा व आरती करती है और काव्या बप्पा का आसन थोड़ा सा हिलाकर अपने गोद में उठा लेती है। इसके बाद घर के सभी लोग बप्पा को प्रणाम करते हैं। उसके बाद काव्या बप्पा को लेकर चली जाती है। जाते समय काव्या बहुत ज्यादा रोने लगी क्योंकि गणपति बप्पा को वो नहीं भेजना चाहती थी। ना चाहते हुए भी काव्या को गणपति बप्पा को कुएं में विसर्जन करना पड़ता है। इसके बाद काव्या बहुत ज्यादा रोने लगती है।